तारीख थी 22 अक्टूबर उन्नीस सौ का दिन था कलकत्ता के दो भाई राम कोठारी और शरद कोठारी अयोध्या आने के लिए निकले थे कलकत्ता से वो लोग बनारस पहुंचे न बनारस से आजमगढ़ आजमगढ़ से आगे के रास्ते सारे बंद थे इन दोनों भाइयों ने पैदल ही चलना सही समझा ने अयोध्या आते आते उससे करीब दो किलोमीटर किलोमीटर कांपकर अयोध्या पहुंचे थे तारीख थी जब तीस अक्टूबर तीस अक्टूबर को जब बाबरी मस्जिद पर चढ़ाई करना था तब राम और शरद कोठारी सबसे आगे थे बाबरी मस्जिद पर भगवान लहराने वाले ये दो भाई थे उसके बाद दो दिन के बाद दो नवंबर उन्नीस का दिन था मंदिर से अयोध्या राम जन्मभूमि तक एक पैदल यात्रा का आयोजन किया गया था उसके दौरान मुलायम सिंह सरकार ने गोलीबार का आदेश दिया वहां पर तैनात सिक्योरिटी फोर्स ने उस यात्रा में शामिल लोगों पर गोलीबार गोलीबारी करना शुरू किया जिसमें राम और शरद कोठारी सहित कुल पंद्रह कार सेवक मारे गए थे राम के नाम पर गोली खाने वाले राम और शरद कोठारी को आज पूरा हिंदुस्तान याद करता है